जब एयरक्राफ्ट खराब हो जाता है तब उन्हें कहाँ रखते हैं? इसका जवाब है एयरप्लेन बोनयार्ड। आज हम जानेंगे दुनिया का सबसे बड़ा एयरप्लेन बोनयार्ड कहाँ है, जहाँ 4000 से अधिक एयरक्राफ्ट को रखा गया है। ये जो वीडियो में देख रहे हैं ये है दुनिया का सबसे बड़ा एयरप्लेन बोनयार्ड, जो अमेरिका के एरिजोना में स्थित है। विमान को बोनयार्ड में रखे जाने के बाद उनमें से कई के उपयोगी हिस्से को बाहर निकाल लिया जाता है। हालांकि भारत में भी एक बड़ा बोनयार्ड स्थित है। आप लोग कमेंट करके बताओ कि वो कहाँ पे है, और ऐसे ही अमेजिंग जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।